बचपन से आप सबने सुना होगा कि किसी को याद करने से हमें हिचकियाँ आती हैं। हिचकी मीन्स हिकअप। वेल, दिस इज़ नॉट राइट। आइए इसके पीछे के साइंस को जानते हैं। लेट्स नो रीज़न बिहाइंड हिकअप। इट्स ऑल अबाउट इरेगुलेशन कॉन्ट्रैक्शन ऑफ आवर डायफ्राम। हमारे लंग्स के नीचे एक डायफ्राम मसल्स होते हैं जो डाउन जाती है जब हम इनहेल करते हैं और अप जाती है जब हम एक्सहेल करते हैं। इसलिए जब हम कभी जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तब हमारा बॉडी का जो टेम्परेचर है वो फ्लैक्चुएट होता है। देन उस कंडीशन में हमारे बॉडी के डायफ्राम में स्पैम्स आ जाते हैं, यानी कि ऐंठन आ जाते हैं, और ये बहुत सारे एयर को पुल कर लेता है, जिसकी वजह से जो एयर है वो वॉइस बॉक्स को हीट करती है और उसी की वजह से हमें हिचकी आती है। डायफ्राम में दो नर्व्स होते हैं जिसकी वजह से हिकअप रिफ्लेक्स होना शुरू हो जाती हैं। ये हिकअप कुछ हावर्स, कुछ मिनट्स या फिर कुछ सेकंड के लिए भी हो सकते हैं। इवन प्रेगनेंसी के टाइम पे भी फीटस होते हैं, उन्हें भी हिकअप आते हैं। नाउ रीज़न, इसे ठीक कैसे करें? पहला, पेपर बैग में सांस ले सकते हैं। एंड द सेकेंड, या फिर सांस कुछ टाइम तक सांस को रोक के ठंडा पानी पी सकते हैं, जिसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड इंक्रीज हो और डायफ्राम को रिलैक्सेशन मिले, जिसके बाद हमें हिचकियाँ आने बंद हो जाएंगे। दैट्स ऑल राइट।